तो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, गुड आफ्टरनून, ए वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू, ऑल द पार्टिसिपेंट्स, पैनलिस्ट एज वेल एज द ऑर्गेनाइजर्स एज वेल एज द अटेंडीज डाउन देयर. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, दो द वेदर आउटसाइड विद द मॉनसून इज आल्सो वेरी फैंटास्टिक. इट माइट यू माइट फील बिट बोरिंग विद द टॉपिक, बट वी विल ट्राई अवर लेवल बेस्ट टू गेट इट थ्रू थ्रू योर माइंड. So topic is very interesting in terms of the textile sector, and we have mashallah very learned professionals down there. Before I build my narrative, let me introduce the panelists as well. So we have Usman Ahmed Saab, who is Chief Financial Officer from Anjum Textile. We have Humayun Shehzad Saab, who is CFO for Sadakar Limited. Then we have Mohammad Salahuddin Saab, who is CFO for Sitara Textile Industries. So mashallah, a very learned panel from the top institutes of textile sector in Pakistan. So the topic is all about the future of textile. So let me introduce you a bit about the textile sector of Pakistan. For those of you who are not aware, a quick introduction before I move on to the questions through the panelists. So as far as Pakistan textile sector is concerned, you will be surprised to know that it's almost contributing around 8.5% of overall GDP of the country, and it's also around 46% of the overall manufacturing sector of the country. Not only that, you'll be happy to know that the 46% of the force employment is also been associated with this this sector. So I must say this alone number shall be interesting for all of you to be engaged in this session to know how things are progressing in the sector. As far as the number of companies are concerned, as far as the last research is concerned, it's somewhere around roughly 450 textile companies in Pakistan, out of which almost 5% are registered on stock exchange. As far as the global front is concerned, it's very promising because Pakistan is the eighth largest exporter as well, and you'll be happy to know that the market is roughly around $1.2 trillion as per the latest research. And but given the fact that Pakistan is only contributing on about 1.6% of towards the whole exports of the world. Now, we will be looking around for the reason. It's a big opportunity. Like once you say 1.2 trillion and we are heading around, leading around 1.6%, that's a big opportunity as well. However, we have seen over the period of time the challenges, and we have seen our competitors, like competitors from Bangladesh and competitors from Vietnam being surpassing us multi-folds. Just for sake of an example, of for sake of clearing the facts, like a couple of decades back, like if I talk about 2003, the Pakistan exports were around $8.3 billion, while our competitors like Bangladesh was roughly around 5.5. Then one of our competitor Vietnam was around $3.3 billion back then. But if you talk about if somebody else's phone on, kindly mute it. I will be grateful. So if we talk about as of today, then Pakistan has been moving to is hovering around $20 billion. But if we talk about the competitors like Bangladesh and Vietnam, they have gone multi-folds. Bangladesh is around $40 billion. See, from 5.5 to $40 billion, while Vietnam is hovering around $36 billion. Remind you that they were at 3.3 billion back then in 2003. So things have changed. What has brought them this much of success over a period of time? Is it technology? Is it government policies? Is it cost of doing business? Whatsoever it is, our learned panelists might be able to, will definitely be able to ponder more on that aspect. But yes, that is challenging. Now, coming back to the potential as far as the government side is concerned, so we have textile policies over a period of time, and our government is aiming at around 25.3 by 2025, $25.3 billion market by 2025, which is roughly around rough growth. And by 2050, we are getting around $50 billion, which is still the 3% share of the market. So, however, unfortunately, with this COVID thing coming in, what we have seen is, like, despite the growth, we have seen the growth this year, however, our export in textile sector has declined by 6.3%. But that is primarily probably due to the COVID impact. So let me now move on to Mr. Shehzad Mirza Saab, Humayun Shehzad Mirza Saab, who is from Sadakar Limited, and Sadakar is one of the largest exporters.
So Shiraz sir, what actually happened? What brought Vietnam and Bangladesh ahead of us? Is it technology? Is it cost of doing business? Is it government policies? What happened actually? Why have we lacked that much? Thank you very much, Mr. Jawad. Nice to see you, all of you. First of all, I want to clarify one thing that Bangladesh is not a producing country. So we always keep in mind that they are always keeping imports from the other countries. So the challenges we are facing in Pakistan, they have no other challenge in Bangladesh. Like there is no cotton challenge, there is no yield, there is no weather problem here, there is no problem regarding electricity utilities. So the one most biggest challenge for Pakistan is the skilled labor. So Bangladesh has already worked on the skilled labor as well as technology. They are importing technology. They are placing different joint venture in Bangladesh. So I think so the major plus point in Bangladesh is the they are importing goods, fine quality goods, and they are converting in exports. So the net yield of the Bangladesh not more than in Pakistan. So Pakistan, first of all, trying to grow and then use all raw materials in textile industry, and then they are able to make exports. So during this process, Pakistani industrialists are facing so many challenges. Like, first of all, we have a big challenge regarding utility, cost of production, petroleum products. Like they are always, we are struggling for pricing in petroleum products, as well as we have no professional education institutions for the skilled labor, and we are always struggling to modernize our system, but we have no skilled labor in Pakistan. Like in our organization, we are importing around 3 to 4 automated system in our setup, but unfortunately we are struggling for operators, we are struggling for engineers. We are always searching industrial engineer in Pakistan who have skill to operate the machine with a high efficiency. So there is one example that we are importing a Aspiratec folding machine. So that machine is actually producing 100 pieces in 5 minutes, but there is no person available to operate that machine. So we are producing only 25 pieces in a minute. So we are lacking 75% efficiency because of the lack of the skilled labor in Pakistan. So this is the real problem in textile industry. Our government trying to facilitate the industry, but even then we are not in a position to compete like Vietnam and Bangladesh regarding the skilled labor. The another problem in Pakistan is, first is the skilled labor, which I already explained, and the second one is the seasonal issues, seasonal problem, like we have always in every year facing problem in cotton production. Our cotton yield is not as much as we acquire from other countries like Turkey, like we are importing from Egypt. So there is another reason that when we are importing raw material from outside Pakistan, we have to pay duties and our structure regarding custom duty, regulatory duty and something like that. And then we are struggling for getting refunds from the government of Pakistan. So we have already overburdened due to the imports, and then we will able to get import. We have to pay duties, sales tax, so many taxes in Pakistan. Now our tax system is not so much mature, and we as an exporter, we must get our refund within 45 days from the day of the shipment. But unfortunately, this is not the reality. We are getting refunds in 120 days, 150 days, even 180 days. So that amount will have a certain cost of capital. There is another burden on the industry in Pakistan. We are paying on financial costs on our own money, which we have owned from government of Pakistan. So the second problem is our tax system. First one is we are importing most of the raw material from China, from India, from Turkey, from Egypt. And the second one is our tax system. The third one is our skilled labor. As already explained that we have short of skilled labor. And the fourth one is our cost of production in Pakistan. We are always struggling to reduce our cost of capital, cost of production, so that we can able to compete the international buyer like Vietnam, Bangladesh, China. The major cost of the raw material in Pakistan. Raw material is always be our challenge in Pakistan. Just because our yield is not
good as we must have to compete with the other countries. So this is my point of view regarding that, because we are dealing in a valuation sector, so our industry is totally labor intensive. So we have to have manage this expertise, because you know every year our minimum wage rate is increasing, and we are struggling for exchange rate, we are struggling for fuel prices, we are struggling for transportation costs, and all these, when we aggregate all these challenges, we always feel a hard time in Pakistan to compare with the other manufacturing outside the countries of Pakistan. So this is my point. Thank you very much, Shahzad Saab. So taking it to Saudin Saab from here onwards, with CFO from Sitara Textile. So as I understood from Shahzad Saab, it's a mixture of multiple things, like it's about technology adoption as well as it's from they have issues in terms of regulatory affairs, then cost of doing business, skilled labors, and so on and so forth. If I may take it further from here, it's like how do you see in terms of our cotton yield? If we talk about cost of doing business, and with the main item which is cotton down there, or the main raw material of cotton, which is really declining every passing day. So what are the steps which you think the government should be taking, or your company is taking in terms of increasing the cotton yield by adopting new technology, or from adopting the better seed quality or better yield seeds down from different countries? How is that going? How can you see this cost of doing business in terms of raw material getting reduced? First of all, we should point out one thing. We should understand one thing. That is, only yield is not important. Yeah. Only import of only if we see only import that we are importing raw material, that is not important. Important thing is what we are importing. And just as you have mentioned about Vietnam and Bangladesh, almost they are importing more than 90% of their raw material regarding textile. But what they are earning? They are earning against value addition only. So if we analyze our imports, we are importing high count raw material. For example, we are importing from India, from Turkey, or what my brother said, Mr. Ramayu, that we are importing from Egypt, Turkey, and India. We are importing high-end products, but high count fabrics. And also from China, that is microfiber. We don't have our production facilities in Pakistan of microfibers. Whereas if we analyze last few years, in world, sale of microfiber products made from microfiber or man-made fibers are increasing many folds. Against this, production of items produced from cotton, there is no so much growth in this sector. So main issue is our direction. If our industry, our government, and peoples engaged in industry will more focus on producing these high count products and value added products, we can I think earn better, and then in that case we can compete with those countries like Bangladesh and Vietnam. As far as our yield is concerned, if you just check our areas, cotton zone, cotton beds, almost most of the area has been shifted to production of sugarcane. At that time, if we check the yield in 2003, on average, our farmer was getting only, almost, Solomon and like that, 16 months per, correct it, 30 months per acre. But against this, India and Egypt, they are getting far better production, far better yield. That's one case. So what I want to say, that we should concentrate on producing high count products and what we are importing from outside and then exporting. Other thing, I think what we are discussing here,
we should analyze what factors put Pakistan far behind those countries. After 2003, security, power, microfiber, capital shifting from industry to real estate, those were also factors that damaged our national growth. In every country, industry observes a natural growth process. We lost that due to these four factors, that is security, power, microfiber, and capital shift. So yield is not only single factor that affects this now. This is my opinion in this regard. That's great. Thank you very much, Saurin Saab. Buddy, Zabal Saab, insight in terms of the yield and in terms of the other factors. It's pretty much understandable that how things are going. If I move on to Usman Saab from here onwards, from he's here for Fund Textile. Usman Saab, हमने बात की policies के बारे में, हमने बात की research के बारे में, हमने बात की cotton yield के बारे में, हमने बात की किस तरह Bangladesh और Vietnam has pulled up, क्या उनके what the sort of things they did. अब the part is like ये तो सब कुछ हो रहा है, this all thing is happening. But my the next part is like organizations क्या कर रही हैं in terms like you also belong to one of the biggest organizations, Arjun Textile. हम लोग क्या कर रहे हैं in terms of research work. Now once I talk about research work, it's not about technology only. हम बात करते हैं in terms of skilled labor, हम बात करते हैं on different fronts as well. हम as an organization क्या कर रहे हैं? Organizations हम government तरफ देखते रहेंगे all the time. So we will end up where we are though today. So मेरा अगला सवाल यही है कि आप हम as an organization भी कुछ research work कर रहे हैं इस things के ऊपर क्या, और आपके जो sponsors हैं they are willing to invest in the in research work? Could kindly unmute my mic. Yes, can you hear me, please? Yes, we can hear. Okay, thank you very much. First of all, I'm grateful for ACCA for affording us this opportunity. So before I move on, I just quickly want to wrap up the previous questions about Vietnam and Bangladesh. Although we need to be focused on our competitors, and that's where we lose the spirit. If we don't look at their models, we end up losing the sight of what we have to do. So specifically, if we look at those countries, they have gone ahead with the use of technology, especially the industry 4.0 technology. That is something that is important. So Bangladesh, Vietnam, China, and all other our competitors, they are far ahead in use of technology as compared to what we are. If we look at our textile industry, we are still buying old machinery from across the globe, and that is a major issue for us. So technology is number one, so we should go for that. The other thing is the government intervention that is far ahead from us, because for example, if we look at Bangladesh, it has gotten the status of least developed country that has given it an access to different preference duties across Europe and North America. So that is a major factor in that number. Similarly, if we look particularly for Bangladesh is number two in the cheapest labor as compared to Vietnam, which is at number four, and Pakistan is somewhere at number seven or number eight. Yes, there's a cheap labor for Bangladesh, number one, and for Vietnam, number two. And then comes the government intervention. Now, the government intervention for Bangladesh is that they have been able to, secure this least development status and all that. However, for Vietnam, they have secured agreements with multilateral agreements, bilateral agreements, free trade agreements with all across the globe. And they're because of their immense relationship with China, be that economic and political or as neighbor, because of the China-US conflict, much of the foreign direct investment has been shifted into Vietnam. They have cashed on those investments. Pakistan can also go ahead with that as soon as we materialize our economic corridor which we are working on. So can you hear me, please?
Are you able to hear me? Ji ji, we can hear you, ji. Okay. Actually, I got some message on my screen regarding anyhow. So this is one thing. Now coming back to the second question you were referring about was what we are doing in this regard. So Pakistan is also doing a lot of things in this regard, especially for if we look into the cotton, we have joined many initiatives, including Better Cotton Initiative, which is basically a mechanism. It's synonymous to, you may say, international ISOs and things like that. So by that, Anjum Textile itself is a part of Better Cotton Initiative. We are buying from the dealers which are registered as suppliers for BCI, and then they have to buy from growers who are following the Better Cotton Initiatives and all that. So other than that, we are employing, for example, if we look at Anjum Textile, we have been employing the latest technology. In the recent past, we are in the spinning industry. So in 2016, we tried to employ the latest machinery that is more efficient, that is more energy efficient, and things like that. Other than that, coming to the energy conservation, many people are working on projects for how to conserve energy, how to find alternative uses of energy, and then for availability of labor across Pakistan. So basically, it's a shared responsibility at the end of the government and at our end as well. So the government is doing some part in the shape of, they have Tevita, they have Punjab Technical Board, they have so many other boards which are, trying to educate people in the industrial sector. But we as employers, we are also providing trainings, and we have specified number of training slots available in our industries. So as industrialists, we not only Anjum Textile, but all across the industry, everybody is employing people to train them, and I think there's always room for improvement, and we can work on that. But I think we are moving in the right direction, in the positive direction. The speed can be argued upon, the efficiency can be argued upon, but anyhow, we are moving in the right direction. Thank you. Thank you very much, Usman sahab. It's a very wonderful insight. It's just a request to aap sab ke liye from the audience. It's like we shall be bilingual. Hum English Urdu dono ko mix karke baat karte hain so that it gets a bit easy for everyone down there. It's been requested. So moving on, agar hum aage chalein, to in terms of I will move on back to Shehzad sahab. Shehzad sahab, Aptima kya kar rahi hai? How's it Aptima doing? Or other textile associations, inka kya role hai in terms of bringing in a technology? Or ye sirf associations hain jo government se sirf exemptions maang rahi hain, that's all they are there for? Ya they are also pooling up funds in terms of bringing in technology, aur ye koi research work bhi kar rahi hain? Ya we will all, every time we see Aptima guys going around there asking for exemptions, यही होता रहेगा या देयर अदर थिंग्स दे कैन डू, व्हाट डू यू से अबाउट दैट? देखिए, ये बड़ा सेंसिटिव क्वेश्चन आपने कर दिया एप्टिमा का और ये बाकी का. अनफॉर्चुनेटली इन एसोसिएशन का काम जो है ना तो रिसर्च वर्क है. एग्री करेंगे सुभान साहब मेरे साथ और हमारे दूसरे साउथ इंडियन भाई भी, क्योंकि एप्टिमा तो सिर्फ एक चैनल है गवर्नमेंट का और इंडस्ट्री के दरमियान, एक ब्रिज बना हुआ है. बस जी, आपको कोई चैलेंज आएगा, आप अपना एप्लीकेशन लेंगे, अप्टमा को डालेंगे, अप्टमा वाले उसको एक केस बनाएंगे और आके मिनिस्ट्री को दे देंगे. अब वो बजट के ऊपर इश्यूज आते हैं या जो हमारे टैक्सेस के रिलेटेड इशू आते हैं या कोई ड्यूटी से रिलेवेंट इशू आते हैं या कोई गवर्नमेंट टैक्सेस पॉलिसी बनाने जा रही होती है, उसमें ये एसोसिएशन एक रोल प्ले कर रही होती है. नॉर्मली ये रिसर्च वर्क या ऑटोमेशन या टेक्नोलॉजी पे इनकी एक्सपर्टीज ही नहीं है. दे आर जस्ट पीपल मेकिंग अ ब्रिज बिटवीन द मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल एंड द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, एफ डी आर एंड इस तरह के जो भी दूसरे इंस्टीट्यूशन है, ये उनके दरमियान एक हमारे लिए एक ब्रिज है. हमें एक प्लेटफॉर्म चाहिए जो हमारा रिप्रेजेंटेटिव बन के गवर्नमेंट के साथ इंटरेक्शन कर सके. तो अदरवाइज इसके अलावा इनका कोई रोल नहीं है जो मैं समझता हूँ इसके मुताबिक. अब इशू क्या है कि अगर इंडस्ट्री ने अपने सिस्टम को अपग्रेड करना है, ऑटोमेट करना है या उसमें कोई टेक्नोलॉजी को इम्प्लीमेंट करना है, तो वो आपको खुद करना पड़ेगा. पाकिस्तान में या स्पेशली जहां फैसलाबाद हब में हम बैठे हुए हैं, यहाँ पे कोई ऐसा टेक्निकल इंस्टीट्यूशन है ही नहीं जहां पे आपको कोई ट्रेनिंग दी जा सके
या जहाँ पे आप अपने लेबर को भिजवा के कोर्सेज करवा सकें, या आप किसी इंस्टीट्यूशन को बोलें भाई ये बैच आप हमें दे दें, हम ये काम इनसे करवाना चाहते हैं। हाँ, यूएटी में रिसर्च वर्क होता है, लम्स में रिसर्च वर्क होता है, बट अनफॉर्चुनेटली वो जो लड़के होते हैं वो हमारे मोस्टली या तो पाकिस्तान से बाहर चले जाते हैं, या अगर उसमें जो कोई 15-20 रह भी जाते हैं तो वो इतने कम तादाद में है कि वो हमारी इंडस्ट्री के लिए जो है ना वो उतना वो मतलब के समझ लें कि कम है तादाद में, हम लोग उससे पूरी तरह फायदा नहीं उठा सकते। अब हम क्या कर रहे हैं अपने तौर पर, इंडस्ट्री वही इस वक्त बरकरार रह सकती है टेक्सटाइल की जिसकी ऑटोमेशन होगी, जिसकी वेस्टेजेस कम होगी, जिसकी एफिशिएंसी लेवल जो है उसके मोर देन 80% होंगे, जिसके ब्रेक इवन एनालिसिस के ऊपर उसको पूरा पता होगा कि मेरी ये ब्रेक इवन कैपेसिटी है, इससे ऊपर वो जाएगा तो वो सर्वाइव कर पाएगा, अदरवाइज वो नहीं कर पाएगा। अब इसको करने के लिए क्या करना है, आपको रियल टाइम रिपोर्टिंग चाहिए, रियल टाइम रिपोर्टिंग के लिए आपको ऑटोमेशन चाहिए, मशीन इन्फॉर्मेशन चाहिए फॉर्म में। अगर आप मैनुअल इन्फॉर्मेशन लेंगे तो आप कभी भी ऑनलाइन रियल टाइम इन्फॉर्मेशन नहीं ले सकते। तो हमने क्या करना है कि हमने अपनी मशीनों को ऑटोमेट करना है, उसका MIS डेवलप करना, जैसे स्काडा सिस्टम है। अब अगर आप कभी भी किसी फेस्को है, मैपको है, या इस तरह की कोई भी और भी जो पावर जनरेशन इंस्टीट्यूशन है, वहां पे एक स्काडा सिस्टम चल रहा है, रियल टाइम रिपोर्टिंग आ रही होती है कि आपकी कौन सी मशीन क्या प्रोड्यूस कर रही है, कौन सी मशीन कितने परसेंट जो है वो वेस्टेज कर रही है, कितनी मशीन के ऊपर कितने लोग काम कर रहे हैं, हर बंदे की एफिशिएंसी क्या आ रही है, ये सिस्टम लगाने की जरूरत है। एक अभी हमने रिसेंटली एक रिसर्च की अपने तौर पे, RFID सिस्टम है जो रेडियो फ्रीक्वेंसी के जरिए आपकी तमाम प्रोडक्शन को ऑटोमेट कर रहा है, और आपको पता चल रहा है आपके डैशबोर्ड के ऊपर इन्फॉर्मेशन आ रही है कि आप इस तरह से भी अपने आपको ऑटोमेट करके अपने इन्फॉर्मेशन सिस्टम को MIS को अपने ERP के साथ लिंक करके इंटीग्रेट करके आप बेहतरीन इन्फॉर्मेशन लेके अपने डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। अब इन चारों सब चीजों को करने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए, इन्वेस्टमेंट तभी मिलेगी जब एक टेक्सटाइल अदारा प्रॉफिटेबिलिटी के साथ काम कर रहा होगा, उसकी बॉटम लाइन अच्छी होगी, या गवर्नमेंट उसमें कोई सब्सिडाइज लोन दे रही हो, स्टेट बैंक इंटरवेंशन, जैसे अभी सोलर के ऊपर स्टेट बैंक ने बहुत सारे लोगों को जो है वो सब्सिडाइज लोन दी है, लोग सोलर के प्रोजेक्ट कर रहे हैं, उससे क्या होगा, डेफिनेटली आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट है वो कम होगी, अल्टीमेटली आपकी ओवरऑल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में एक मेजर इंपैक्ट आएगा। तो ये चीजें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, गवर्नमेंट स्टेट बैंक के थ्रू तो बहुत कुछ करने की कोशिश कर रही है, बट हमारे डाउन द लाइन जो है ना वो कोई ऐसी प्रपोजल बन के नहीं जाती, और अनफॉर्चुनेटली हमारी ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी कोई इतने एक्सपीरियंस बंदे नहीं है, जो उनको सिर्फ इतना पता टेक्सटाइल की स्पिनिंग है, अब उनको ये नहीं पता कि भाई टेक्सटाइल में स्पिनिंग नहीं है, वीविंग भी है, साइजिंग भी है, उसके अंदर प्रोसेसिंग भी है, फिर वैल्यू एडिशन में कट एंड स्क्रू है, फिर निटिंग है, डेनम है, नॉन डेनम है, वुमन है, बेशुमार सेक्टर्स हैं। तो हर सेक्टर के अपने चैलेंजेस हैं, उन सेक्टर के चैलेंजेस को मीट करने के लिए अनफॉर्चुनेटली आपको अपने ट्रेनिंग सेंटर बनाने पड़ेंगे, आपको अपनी लेबर को, जैसे माशाल्लाह हमारे पाकिस्तान में कुछ ऐसे अच्छे अदारे हैं, इंटरलूप है, मसूर है, इन लोगों ने अपने लोग भिजवाए हैं, बट कितना हद तक वो इन्वेस्ट कर सकते हैं, वी आर नॉट श्योर कि भी हमारे पास एक बंदा जो है वो 10 साल 15 साल काम करेगा या नहीं करेगा। तो हमें तो ये चाहिए कि इंस्टीट्यूशन लेवल पे, जब जैसे ACCA है, ICAP है, ACMA है, ये कोई ऐसा टेक्निकल सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस करवाएं जिसमें बस 6 माह की ट्रेनिंग हो, और वो उसके अंदर जाके इंडस्ट्री में जाके सीखें कि यहाँ पे चैलेंजेस क्या हैं, वहां से वो अपने रिसर्च पेपर बना के लेके और सबमिट करें कि जनाब ये चैलेंज है, यहाँ पे ये काम नहीं हो पा रहा, इसके लिए हमें ये चीजें करनी पड़ेंगी। ये वो इश्यूज हैं जिसके ऊपर हम इस वक्त बहुत ज्यादा काम नहीं कर पाए। थैंक यू फॉर द इनसाइट। माय सर सॉलिन साहब है या इस मूव्ड आउट? सॉलिन साहब आर यू देयर? जी। ओके परफेक्ट। सो सॉलिन साहब आई एम टेकिंग इट टुवर्ड्स यू नाउ। एज़ फार एज मायूस साहब इज कंसर्न, तो उन्होंने बड़ी अच्छी इनसाइट दी इन टर्म्स ऑफ द चैलेंजेस विद रिस्पेक्ट टू द इंडस्ट्री चैलेंजेस इन टर्म्स ऑफ व्हाट इज होल्डिंग देम आउट इन टर्म्स ऑफ होल्डिंग देम बैक इन टर्म्स ऑफ इन्वेस्टमेंट इन टेक्नोलॉजी। उन्होंने टेक्निकल स्किल सेट की भी बात की अगेन, और फिर उन्होंने एडवाइस किया कि हमें कुछ फोरम्स होने चाहिए ICAP के, ACCA के, जहाँ पे से हमें रिसर्च वर्क किया जाए, और या फिर रिसोर्सेज प्रोवाइड की जाएँ जो रिसर्च वर्क कर सकें समहाउ। नाउ अगेन हम वी आर बैक टू द सेम थिंग, वी आर लुकिंग अराउंड टूवर्ड्स द काउंटर पार्ट्स, और हम बात कर रहे हैं अब ICAP या ICMA की, दो इज अ वेरी वैलिड सजेशन, लेकिन इसी डिस्कशन में ही सेड कि जी हमें लम्स से या UET से जो या डिफरेंट अच्छे इंस्टीट्यूट से जो ग्रेजुएट्स निकल रहे हैं, हम उनको रिटेन नहीं कर पा रहे,
रिटेन क्यों नहीं कर पा रहे, क्या इज इट अबाउट द एनवायरनमेंट जो हम उनको दे रहे हैं काम करने की, या इज इट अबाउट पे पैकेजेस वी आर ऑफरिंग देम, या हम उनको कैरियर ग्रोथ ही दे पा रहे, क्यों वो हमें छोड़ के जा रहे हैं जब गिविंग द फैक्ट हम कहते हैं कि हमारी इंडस्ट्री में पोटेंशियल भी है, माशाल्लाह ग्रोइंग ऑर्गेनाइजेशन हैं, अभी हमने इंटरलूप का, मसूद का, हमारे पास तीन इंस्टीट्यूट्स अभी हमारे सामने हैं जो हमारे लार्जेस्ट इंस्टीट्यूट्स हैं, हम चाहे सितारा की बात करें, सदाकत की करें, या हम अंजुम टेक्सटाइल की करें, तो वी आर बिग इंस्टीट्यूट्स डाउन देयर। फिर हम एक तरफ कहते हैं कि हमारे पास बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट भी है, तो क्या हो रहा है, ये मैच क्यों नहीं बन रहा कि हम एक तरफ लेबर की स्किल सेट के कम होने की बात भी कर रहे हैं, लेबर ना होने की बात भी कर रहे हैं, दूसरी तरफ एक कंप्लेन है कि जी अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, तो क्या कोई ऐसा मैकेनिज्म हो सकता है कि इसको ब्रिज किया जाए समहाउ बाय द इंस्टीट्यूट्स, कि अनएम्प्लॉयमेंट भी एड्रेस हो और जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है पाकिस्तान से उसको भी एड्रेस किया जाए, व्हाट डू यू से? अच्छा, मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें मज़ीद ऐड करूँगा इसी डिस्कशन के अंदर। देखिए, जहाँ तक हम ट्रेनिंग की बात करते हैं, एक एग्जांपल दूंगा कि तकरीबन बड़े शहरों में कुछ इदारे बनाए गए, मिसाल के तौर पे गारमेंट्स की प्रमोशन के लिए एक इदारा बनाया गया, बल्कि मेरे ख्याल सदाकत के बिल्कुल साथ ही अटैच है वो इदारा फैसलाबाद के अंदर, उसके लिए जो जगह चूज की गई अब वो एक अलग जगह थी, लोगों को वहाँ पे जाके ट्रेन करना उसकी जगह बेहतर था कि अगर वो इधर शहर के अंदर बनाया जाता तो वो एक बेहतर ऑप्शन होती। अच्छा, ये बात हुई सिर्फ ट्रेनिंग के हवाले से, इससे हट के अगर हम दूसरी बात करें कि कंटिन्यूटी और स्टेबिलिटी, ये हम सीखते हैं बहुत शुरू से, आज नहीं सदियों से, कि जब किसी चीज़ में कंसिस्टेंसी और कंटिन्यूटी रहती है और मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी भी होती है तो एक नेचुरल ग्रोथ फैक्टर मिलता है उस इंडस्ट्री को, उस कंट्री को, उस ऑर्गेनाइजेशन को। जब भी उस प्रोसेस में थोड़ी सी खलल आता है, कोई प्रॉब्लम होता है, तो वो ऑब्वियसली उसकी जो नेचुरल ग्रोथ प्रोसेस है वो रुक जाता है। हमारा अगर देखें पिछले कुछ अरसे में वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट रहा है, पहले भी मैंने यही बात की थी, अगर हमें अगले कुछ सालों में राइट डायरेक्शन के साथ साथ स्टेबिलिटी और कंसिस्टेंसी मिलती है तो बेहतर होगा। जहाँ तक ट्रेनिंग और स्किल की बात रही, मैं बिल्कुल एग्री करूँगा, यही फैक्टर एक मेजर फैक्टर थे जो कि बांग्लादेश और वियतनाम के सिलसिले में जिन्होंने उनको इतना ग्रोथ दी है। क्या आप सुन रहे हैं सर? जी जी सुन रहे हैं। जी जी जी, जी, जी। तो अगर हम इसके बात करें तो ये हमारा जो ओवरऑल कल्चर है हमारा पाकिस्तान के अंदर, हम उसमें अपने कल्चर के अंदर अपनी सोच के अंदर मैच्योरिटी नहीं ला सके। अब आप एग्जांपल दिए चंद इदारों को छोड़ के, अपने इंटरलूप की बात की, ठीक है अगर ठीक है ओके सदाकत की बात कर रहे हैं आप, चंद एक और निशात है या कोई बड़े इदारे, चंद एक छोड़ दें, बाकी सारे इदारों में क्या हो रहा है, वो हम एक कारपोरेट कल्चर को प्रॉपर मैच्योर नहीं कर सके। इस वक्त भी हमारी और मोर देन जो लोकल इंडस्ट्री है 50% से ज्यादा टेक्सटाइल इंडस्ट्री अनऑर्गेनाइज्ड है, ठीक है, वो जो पैरेलल डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी के पैरेलल एक और इकोनॉमी चल रही है लोकल के अंदर। जब हम ये सिस्टम होगा तो हम कैसे रोक सकते हैं ब्रेन ड्रेन को, कैसे ब्रेन ड्रेन रोक सकते हैं? जब मैं एक इदारे में फर्ज किया जाता हूँ, एक छोटे इदारे में जाके बैठ सकता तो हूँ जो उसमें टोटल मैक्सिमम जहाँ पे इकॉनमी ऐसी चल रही है जो कि डॉक्यूमेंटेड नहीं है, वहाँ पे एक अब लम्स का एक आई कैप का बंदा बिठा देते, पहले तो वो सर खपा के बैठ जाएगा, वो कहेगा मैं ये कहाँ पे फंस गया हूँ, वेयर आई एम, ही विल लुक फॉरवर्ड समथिंग बेटर, यू नो एक बेटर, ही विल लुक फॉरवर्ड बेटर अपॉर्चुनिटी, कितना सा वहाँ पे बैठेगा वो दो चीज़ें चला के, ठीक है। तो फर्स्ट वी हैव टू आई थिंक अपनी डायरेक्शन, अपनी सोच को मैच्योर करना है, हमने एक सेक्टर को प्रॉपर ऑर्गेनाइज करना है, जिस पेस पे चल रहे हैं, जो जिस डायरेक्शन में हम चल रहे हैं, होपफुली अगर इसमें कंटिन्यूटी रही
कंसिस्टेंसी रही और स्टेबिलिटी के साथ हम चलते रहे इस पे, तो आई थिंक आई एम वेरी मच होपफुल कि बेटरमेंट आएगी, चीज़ें मैच्योर होगी। मैं इस बात पे एग्री करता हूँ बाकी पैनल्स के साथ कि चीज़ें मैच्योर होगी, इंशाल्लाह बहुत बेहतरी आएगी इस बार। Thank you very much, Sony Saab. The good part is like you have just addressed one of the major issues, which is about the parallel economy. And I must say, it's a बहुत बड़ा discouraging factor है किसी भी एक ऐसी resource के लिए जो competent भी है, काम जानती भी है, and is very good at ethics. I have been like attending many ethical seminars over the period of time, और ये बहुत बड़ा challenge है और इसको शायद हम understand नहीं करते somehow. I'm not sure क्या reasons हैं. Probably complaints against sponsors के end पे भी कुछ complaints हैं in terms of कि जी हम जब 100% taxation देखते हैं तो क्या होता है, what are we getting and what so on and so forth. So एक chain of issues हैं उसके अंदर भी. But yes, it's a very valid point down there कि जी problems in terms of parallel economy हैं. तो sponsor अब हम आते हैं वापस, अगर हम इस profession की तरफ आएँ, ACC की तरफ आएँ, या हम chartered accountants की तरफ आएँ या finance profession की तरफ आते हैं, तो व्हाट आर वी डूइंग इन टर्म्स ऑफ टेक्नोलॉजी डाउन देयर. मतलब आई स्टिल रिमेंबर एक अर्से पहले की मैं बात बताता हूँ आपको, समझ रहा हूँ 2008-09 की बात बता रहा हूँ कि आई वाज वर्किंग विद वन ऑफ द यूएस बेस्ड मल्टीनेशनल्स. तो जो टेक्नोलॉजी एट दैट पॉइंट इन टाइम वो लोग यूज कर रहे थे फाइनेंशियल अपने एक्सपेंसिस को डॉक्यूमेंट करने के लिए, दैट्स नॉट येट बीन इंट्रोड्यूस इन पाकिस्तान. तो what's happening on that part, हम as an individual क्या करते हैं उसके अंदर, let's talk about bit about the finance department now, let's change the focus down there as well for the sake of our audience down there. जी थैंक यू वेरी मच. अच्छा इससे पहले कि मैं टेक्सटाइल सेक्टर पर्टिकुलरली यहाँ पे आऊँ, मैं सिर्फ आपको एक अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा. मैं बेसिकली क्योंकि कनाडा में भी साथ साथ होता हूँ, यहाँ पे मैं एक ग्लोबली लार्जेस्ट टैक्स प्रिपरेटरी फर्म के साथ काम करता हूँ. तो ये जो कोविड का इशू जब आया है तो उस सिलसिले में मैंने एक यहाँ पे चेंज देखी कि वी आवर कंपनी वर्क्स इन अ वे दैट कि हम टैक्स फाइल करते हैं लोगों की. आर यू लिसनिंग टू मी? जी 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 जी. तो वो वहाँ पे हम लोग क्लाइंट्स वॉक इन करते हैं, वी टेक एन आवर फॉर दैट, और हम उनकी टैक्स फाइल करते थे. जैसे कोविड का इशू आया, मैंने देखा विद इन अ वीक दिस लार्जेस्ट कंपनी इन द ग्लोब, उन्होंने अपने आप बिजनेस को कैसे चेंज किया. दे ब्रॉट इन टेक्नोलॉजी सो फास्ट, उन्होंने इसको वर्चुअल प्रोग्राम पे ले गए, उन्होंने कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर विद इन अ वीक लॉन्च किया, उन्होंने उसके साथ साथ जो है क्लाउड के ऊपर ले गए सारा सॉफ्टवेयर. लोगों को कहा घर बैठ के आप हमें डाटा शेयर कर दें, हम आपका ऑफिस में बैठ के काम कर देंगे. दे अच्छा अब ये टेक्नोलॉजी तो आ गई, मैं सिर्फ आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि आई हैड द फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस टू व्यू के टेक्नोलॉजी आने से होता क्या है. जो लोग मार्च के महीने तक 40-40, 50-50 साल का तजर्बा लेके सीनियर और मास्टर टैक्स को बैठे थे, वो विद इन 15 डेज ऑलमोस्ट रिडंडेंट हो चुके हुए थे, क्योंकि उनको आईटी उस तरह से यूज करनी नहीं आ रही थी. हमने जेंडस्क यूज करना था, हमने सीआरएम यूज करना था, हमने ऑनलाइन काम करना था, हमने उनको मैक्रोस भेजने थे, उनको फाइल्स अपलोड करनी थी, उनसे अप्रूवल लेनी थी, डॉक्यू साइन करने थे, एंड दे उनके हाथ खड़े थे. उन्होंने कहा कि हमसे नहीं ये हो रहा, हमें नहीं आता. क्योंकि अगर एक बंदा 60-70 साल की उम्र में काम कर रहा है और उसको आप ऑल टुगेदर आईटी के आगे फेंक देंगे तो वो क्या करेगा. तो व्हाट हैपेंड इज दैट कि ऑल ऑफ अ सडन देयर वाज सर्ज इन द डिमांड फॉर द न्यू टैक्स प्रोफेशनल सच एज मी, कि हम लोगों को मतलब जिनको 8-10 साल हुए हैं, जिनको आईटी यूज करनी भी आती है और वी आर वेरी फॉन्ड ऑफ दैट, तो हम लोगों लाइमलाइट में आ गए और हम लोगों की जो है जिसे हम अपनी जुबान में कहते हैं गुड्डी चढ़ गई. हम लोगों की गुड्डी चढ़ी हुई थी इधर कि जनाब बाकी सारे फारग बैठे हैं और वो हमें कह रहे हैं. इवन दैट के उन्होंने कहा कि हमें जो ट्रेनिंग के लिए भी लोग चाहिए, वो भी वो लोग चाहिए जो वर्चुअल ट्रेनिंग दे सके. नाउ कमिंग बैक टू द फैक्ट दैट कि टेक्नोलॉजी को यूज किया कैसे किया जा सकता है. हमायूं साहब पहले जिक्र कर चुके हैं कि RFID का इन्होंने जिक्र किया है. देर आर सो मैनी टेक्नोलॉजीज. अच्छा टेक्सटाइल में हो या कहीं भी हो, फाइनेंस पीपल आर ऑलरेडी अहेड ऑफ मोस्ट ऑफ द लॉट अक्रॉस द इंडस्ट्री के जो कि IT यूज कर रहे हैं. वी हैव बीन यूजिंग ERPs, वी हैव बीन यूजिंग अदर सॉफ्टवेयर्स,
और हम लोग क्योंकि रिपोर्टिंग हम सीईओज के साथ अटैच्ड हैं, तो हम लोग रिपोर्टिंग चाहते हैं, रिपोर्टिंग ऑनलाइन चाहते हैं, मतलब बेसिकली वी आर ऑलरेडी अहेड ऑफ लॉट। सिर्फ ये हुआ है कि इस कोविड सिचुएशन ने इसकी जो इम्प्लीमेंटेशन और इसकी रियलाइजेशन स्पीड है उसको मतलब मल्टीप्लाई तो क्या उसको उसने बहुत फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। और अब ये है कि जहां पे अगर कोई बंदा सीईओ के पास कोई चेक रखता था तो वो भी सोचता है कि यार अब फिनटेक टेक्नोलॉजी यूज कर लो। अच्छा, अब पहले अगर कोई बंदा दे रहा था मिल्स पर सैलरीज कैश में दे रहा था, उसने भी कहा कि पेरोल प्रोग्राम्स एक्वायर कर लो और फटाफट जो है ना वो करो। तो यानी फिनटेक आई है, आपके ईआरपी फर्दर स्ट्रेंथन हुए हैं, क्योंकि जहां पे अगर लूप होल्स थे या जहां पे अगर वो बाईपास हो रहे थे तो वहां पे लोगों को समझ आई है कि इसको दोबारा से रीअलाइन किया जाए। उसके अलावा जो जैसे अब हम देख रहे हैं कि हम वेबिनार्स और ये सारा कुछ कर रहे हैं, इसी तरह से मीटिंग्स भी ऑनलाइन चले गई हैं, बी दैट बोर्ड मीटिंग्स एंड अदर। अच्छा, उसने आपको फर्दर कनेक्टिविटी दे दी है। अच्छा, पहले ये सिर्फ एक लग्जरी समझी जाती थी कि जी ये सिर्फ बोर्ड मीटिंग्स या बड़ी बड़ी मीटिंग्स में तो स्काइप पे बैठ सकते हैं, नीचे लेवल के ऊपर जो थे ऑपरेशनल लेवल पे नहीं था। अच्छा, हुमायूं साहब क्योंकि पहले जिक्र कर चुके हैं, मैं 2016 से ये एक्सपीरियंस कर रहा हूँ बिकॉज माई मैनेजमेंट हैज अलाउड मी टू मूव टू कैनेडा एंड देन बी एबल टू कंट्रोल इट फ्रॉम देयर, फॉर विच आई एम वेरी थैंकफुल टू देम। लेकिन मैं पिछले 5-6 सालों से देख रहा हूँ कि देर इज नॉट ए सिंगल परसेंट चेंज इन द वे आई मैनेज, आई एम एबल टू मैनेज रिमोटली। सो ये रियलाइजेशन मेरे बाकी कोलीग्स को भी मेरे ख्याल में पहले से ज्यादा हो गई होगी कि दफ्तर जाके हर वक्त स्ट्रिक्ट रूल्स अप्लाई करना, क्योंकि जिस जो अगली जनरेशन जिसको हम हायर करने जा रहे हैं वो हमारी तरह की नहीं है, दे आर वेरी फ्लेक्सीबल पीपल। सो वी नीड टू सी कि उनको अब हमने वर्क फ्रॉम होम की ऑप्शन भी देनी है, उनको हमने फ्लेक्सिबल आवर्स भी देने हैं, उनके पास बहुत सारी और लेवरेजेस हमें देनी पड़ेगी, तो हमारी अपना माइंड सेट चेंज होगा। तो मेरे ख्याल में कि ये सारी चीजें जो हैं वो रियलाइजेशन हुई हैं, स्पेशली विद दिस कोविड इंपैक्ट। थैंक यू, दैट्स ग्रेट जी, वंडरफुल इनसाइट। आई थिंक द टेक फ्रॉम दिस पर्टिकुलर आर्गुमेंट और द कमेंट्स इज लाइक वी शैल बी अडॉप्टेबल टू चेंज, दोज हु हैव been unable to pull up with the technology as of today is I might not say, because hum jab bhi koi technology adoption ka seminar karte hain to aap sab agree karenge, aap log mashallah all our senior guys down there, ki the major challenge aata hai wo change management ka hi aata hai all together, and everyone on the lot says ki ji meri naukri ka kya hoga, and mera khayal hai ki this is one of the major thing whereby हमें इसको मैनेज करना है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम टेक्नोलॉजी को लाने के लिए, और उसमें हम सबका रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। सो इट्स नॉट ओनली अबाउट द टेक्नोलॉजी, अगेन हमने देखा कि टेक्नोलॉजी भी अवेलेबल है, कल को पैसा भी होगा, हो भी जाएगा, सब कुछ। अगर हमने एक और चीज डिस्कस की कि जी अगर बंदे ही नहीं से टेक सेवी हैं तो भी एक चैलेंज है, सो दिस इज वन ऑफ द वैलिड आर्ग्यूमेंट्स डाउन देयर। सो कमिंग बैक टू हुमायूं साहब, सो गवर्नमेंट की बात करें तो हमने देखा कि हमने लॉन्ग टर्म रनिंग फाइनेंसिस की फैसिलिटी देखी ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, उसमें काफी रिड्यूस रेट्स हैं, फिर हमने इंटरेस्ट रेट कट्स देखे ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, ह्यूज कट्स एट दिस पॉइंट इन टाइम। सो हाउ डज दैट प्ले, क्या क्या स्पॉन्सर्स विलिंग हुए हैं इन टर्म्स ऑफ, क्या हाउ डू यू थिंक एज अ फाइनेंशियल एडवाइजर टू योर स्पॉन्सर्स, के जी हाउ डज दैट रेट कट्स हैव प्लेड इन टर्म्स ऑफ योर फ्यूचर ओरिएंटेशन इन टर्म्स ऑफ द इंडस्ट्री ऑल अक्रॉस। देखिए, इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं इसको अपने ही बिजनेस मॉडल के ऊपर अगर अप्लाई कर लूं, जब मार्च में ये कोविड की सिचुएशन आई तो हम लोग काफ़ी परेशान हुए, डेफिनेटली हमारे पास 1.5 बिलियन के ऑर्डर्स थे जो कि होल्ड कर दिए गए, 3-4 बड़े हमारे रिटेलर्स थे, तो अब मिल भी चलानी है, लेबर को पेमेंट भी देनी है, रिसीवेबल्स भी ब्लॉक हो गए, बैंक्स भी हेजिटेट हो गए, तो यहाँ पे जो हमारे लिए एक ब्लेसिंग आई पूरे पाकिस्तान के टैक्स इंडस्ट्री के लिए, वो थी रिलीज ऑफ रिफंड्स। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो हमें वेंटिलेटर प्रोवाइड किया ऑक्सीजन के तौर पे, वो थे हमारे रिफंड्स। कैन यू बिलीव कि हमने 4 महीनों में हमारे दायरे ने 1.5 बिलियन के रिफंड लिए। तो 1.5 बिलियन का मतलब ये है कि हमारी लिक्विडिटी बेहतर हुई, हम उस 1.5 बिलियन पे फाइनेंशियल कॉस्ट पे कर रहे थे, कितनी थी, 10%, 11%, 12%। तो अगर आप उस 1.5 बिलियन के ऊपर एक क्वार्टर की सेविंग निकाल लें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमें कितनी बड़ी लिक्विडिटी मिली। नंबर एक हमने ये किया, दूसरा हमने क्या किया
हमारी इन्वेंट्री लेवल थे 75 डेज पे, हमने अपनी बाइंग को रिड्यूस किया और हमने उसको ले गए 60 डेज के ऊपर, 15 दिन का वहां से हमने अपना वर्किंग कैपिटल रिड्यूस किया। हमने जो जो हमने स्टेप्स लिए मैं वो आपसे शेयर कर रहा हूँ। फिर हम लोगों ने सबसे बड़ा जो काम किया कि हमने कुछ हमारे ऐसे सेगमेंट थे जो हमारे कैपेसिटी यूटिलाइजेशन पूरी नहीं आ रही थी, हमने वहां पे कमर्शियल काम शुरू कर दिया लेके लोगों से, को चलो अगर हमारे पास ऑर्डर नहीं है तो कमर्शियल डोमेस्टिक काम तो हो रहे थे तो हमने कुछ डोमेस्टिक के ऊपर काम शुरू कर दिया, वो भी हमारा काफी उसमें पोर्शन कवर हो गया। सबसे जो तीसरी जो बड़ी बात थी कि हमने अपने रिसीवेबल्स को इंटैक्ट रखा, हमारा एक रुपया भी एक्सपोर्टर का जो हमने खासतौर पर सदाकत का एक रुपया भी बैड डेट्स या डाउटफुल डेट में नहीं गया। उसकी वजह क्या थी, हम पिछले 15 सालों से एक इंश्योरेंस कॉस्ट पे कर रहे हैं जो कि हिडन है, इंडस्ट्री को नहीं पता कि हाउ वी आर हैंडलिंग ओवर एक्सपोर्टर्स कस्टमर्स इन आउटसाइड द कंट्री। अमेरिका के जितने भी आपको पता है वो सारे रिस्की हैं, सलाउद्दीन साहब को पता है, उस्मान साहब को पता है कितनी इस वक्त चैप्टर 11 फाइल हो रहे हैं, अभी ये जेसी पैनी का शोर डला हुआ है, अभी एक दो और नाम भी आ रहे हैं। तो हम लोग तो ऑलरेडी पिछले 10 सालों से इंश्योरेंस कवरेज दे रहे थे, एक एक रुपया जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना टाइम पे रिसीव किया, किसी भी कस्टमर ने हमारी पेमेंट डिले नहीं की। अच्छा, अब ये चीजें कब होनी थी, आपको हमें चाहिए क्या था उस वक्त, हमें चाहिए था कि हम अपने कमिटेड कैश फ्लोज बनाते कम से कम एक क्वार्टर के, जिसके बगैर हमारा गुजारा ही नहीं, हमने देने ही देना। हम लोग क्या पड़े हुए, हमने अपॉर्चुनिटी को इनकैश करने की कोशिश की, उससे भी लोन ले लो, उससे भी लोन ले लो, लोगों की पेमेंट लेट कर दो, लोगों का चेक वापस करवा दो, अपॉर्चुनिटी आ गई ना, एक पैनिक क्रिएट कर दी। कराची में ऐसे ही हुआ, आप पूछ रहे हैं कुछ चार पांच दोस्तों से, लोगों ने इस चीज का नाजायज फायदा उठाया, एक अपॉर्चुनिटी को इनकैश के एक्सप्लोइट किया, छोटे सप्लायर की पेमेंट रोक के हमने क्या कर लेना। हमने उस मुश्किल वक्त में तमाम लोगों को पेमेंट्स की, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम कहेंगे ना यार मुझे 100 दिन का उधार दे दो, वो दे देगा। बात तो ये है कि आपने मुश्किल वक्त में सोशली अपने आप को कैसे इंगेज रखा लोगों के साथ। अगर कोई बंदा आता है उसको चेक का कप ला दें तो उसको तसली दे के भेज दें, वो आपको क्यों नहीं माल देगा यार, उसको पता है यार ये मेरे साथ खड़ा मुश्किल टाइम के अंदर। तो प्रॉब्लम ये है कि हमारी जो, अब मैं वापस आता हूँ प्रोफेशनल्स की तरफ, हमारे जो नए इस वक्त प्रोफेशनल्स आ रहे हैं CA से, ACCA से या ACMA से या FIFA से भी आ रहे हैं लोग हमारे पास, अनफॉर्चुनेटली उनकी ट्रेनिंग नहीं है। मुझे बड़ी तकलीफ होती है जब मैं ये बात कहता हूँ कि उनके ना तो उनकी एग्रेशन मैनेजमेंट है उनके अंदर, ना उनके अंदर इतना ज्यादा वो एक कह लें कि फ्लेक्सीबिलिटी है कि वो इतने टफ सिचुएशन में कैसे हैंडल करें, फेस कैसे करना है अपने मैनेजर्स को, किस तरह से कौन सी रिपोर्ट पहले बनानी है कौन सी बाद में बनानी है, प्रैक्टिकली चीजों का आइडिया नहीं है। अच्छा, वो जब इस चैलेंज में आते हैं, अब 100 बंदा लाइन में लगा हुआ है, आपको पता है इंडस्ट्री कितनी लगी है पिछले 10 सालों में, आप बताएं मुझे कितने यूनिट लगे हैं पाकिस्तान में, फैसलाबाद में, लाहौर में, कराची में, बता दें गिनती के। लेकिन जो हमारे प्रोफेशनल क्वालिफाई करके इंडस्ट्री में आए हैं वो नंबर ऑफ पर्सन हैं, तो उन्होंने कहाँ जाना, उन्होंने यहाँ तो पाकिस्तान में रहना, या उन्होंने किसी के पास पैसा तो मुल्क से बाहर चले जाएगा। अब इन बच्चों को, इन लोगों को समझना चाहिए कि अगर आपने अपनी जगह बनानी है आपको एफिशिएंट होना पड़ेगा, आपको मल्टीटास्क होना पड़ेगा, आपको फाइनेंस, अकाउंट, कॉस्टिंग, प्रोडक्शन, ऑपरेशन सबके ऊपर बेसिक नॉलेज आपके पास होना चाहिए। एक बंदा मेरे पास इंटरव्यू देने आया था, उसको ये नहीं पता प्रोसेसिंग क्या होती है, स्पिनिंग क्या होती है, वीविंग क्या होती है, उसको प्रोसेस क्या नहीं पता होता, अनफॉर्चुनेट है ना। तो मैं तो वही बंदा अपनी टीम में रखूंगा जिसको मैंने सिखाना थोड़ी है, अगर मैं उसको उंगली पकड़ के सिखाना शुरू कर दूंगा तो फिर तो मैं अपने मोमेंटम मेंटेन ही नहीं रख सकता। अगर सदाकत की स्पीड 120 की है और बाकियों की 100 की है तो इसकी रीजन है क्योंकि हम लोग जो लड़के ले रहे हैं जिनको हमने अपने पास अपॉइंट किया है वो हम 100 में से 5 लड़के लेते हैं, 85 फेल करते हैं। अब वो जब फेल होते हैं वो जाके वो बेचारे आपको पता है फिर वो डिसअपॉइंट होते हैं कि जी हमारे साथ बड़ी ज्यादती हुई, ज्यादती नहीं हुई। हर एक ने डॉक्टर नहीं बनना, इंजीनियर नहीं बनना, मैनेजर नहीं बनना, अकाउंटेंट नहीं बनना, कोई फाइनेंस मैनेजर बनेगा, कोई अकाउंट मैनेजर बनेगा, कोई ऑर्डर मैनेजर बनेगा, कोई सिर्फ नीचे मैनेजर ही रह जाएगा। मतलब अल्लाह ताला ने एक वसीला बनाया हुआ सबके लिए, इस तरह रिस्क बांटा हुआ है। तो हमारे बच्चों को समझने की जरूरत ये है कि जब वो इंडस्ट्री में फर्स्ट टाइम इंटरव्यू के लिए आए दे शुड नो कि वो किस सेक्टर में जा रहे हैं। जब पूरे का पूरा सेक्टर ही क्राइसिस में है तो क्या हमारा प्रोफेशन क्राइसिस में नहीं होगा? आपका टेक्सटाइल सेक्टर पिछले 20 साल में क्राइसिस में है, एवरीबॉडी नोज। तो जब सेक्टर ही मेन 60% हमारा क्राइसिस में है तो 60% प्रोफेशनल भी क्राइसिस में होंगे। तो उनको ये समझना चाहिए आज की डेट में जितने ACCA करना है कि यार 5 साल के बाद मैं जिस सेक्टर में जा रहा हूँ उसमें ये चैलेंजेस रहने हैं, मुझे तैयार होकर जाना है।
मैंने जिहाद करना जाके अपने मुल्क के लिए, अपनी इंडस्ट्री के लिए, अपने प्रोफेशन के लिए, इस तरह की सोच डेवलप करने की जरूरत है, तब जाके चीजें जो है वो बॉटम लाइन से बेहतर होंगी, बेस लाइन बेहतर होगी तो इंशाल्लाह ऊपर आउटपुट भी अच्छा आएगा। थैंक यू जी, वंडरफुल जी, इट्स वेरी नाइस आर्गुमेंट, राइट आर्गुमेंट रिगार्डिंग द कैपेसिटी बिल्डिंग, लोगों ने अपनी भी करनी है, बच्चों ने अपनी भी करनी है। अनफॉर्चुनेट है, इट्स वी ऑल हु आर इन दिस डिस्कशन राइट नाउ आर माशाल्लाह हायरिंग पीपल अराउंड एट डिफरेंट पॉइंट इन टाइम्स, और हमें चैलेंजेस फेस करते हैं कि द नॉलेज बेस इज समहाउ डिक्लाइनिंग। प्रोबेबली मैं हमेशा इंसिस्ट करता हूँ कि रिसर्च वर्क को हमेशा लाइव रखें, चाहे आपने इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहे हैं, चाहे आप अभी स्टूडेंट हैं, चाहे आप प्रोफेशनल ट्रेन प्रोफेशनल हैं, इट्स लाइक आपको अपनी टेक्निकल स्किल सेट को हमेशा इम्प्रूव रखना है, उसके लिए आप खुद ही रिस्पॉन्सिबल हैं। मैं नहीं समझता कोई इदारा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। आई डू एग्री कि कैपेसिटी बिल्डिंग इंस्टीट्यूट की भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी इन टर्म्स ऑफ ट्रेनिंग, लेकिन विद द गिवन लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी अवेलेबल एज ऑफ टुडे फ्री ऑफ कॉस्ट, लाइक अब यूट्यूब ही की बात करें, इतनी चीज़ें अवेलेबल हैं कि अगर आप 15-20 मिनट्स और 30 मिनट्स भी डेली स्पेंड करें ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, यू कैन लर्न मल्टी फोल्ड्स। लाइक फॉर सेक ऑफ एग्जाम्पल, लाइक देर आर मल्टीपल कोर्सेज फॉर विच पीपल आर पेइंग हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ रुपीज डाउन देयर, बट मेरा हमेशा पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि आपने अपनी स्किल सेट और वैल्यू एडिशन को इम्प्रूव करना है तो आप वीडियोस लेके रन कर लें उसे। मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा, मैंने पिछले कुछ 6 माह में कुछ 3-4 दफा फास से भी सेशन किया है। मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप अपने बैचेस बनाएं, अपने जो आपका फाइनल बैच निकल रहा है 50 बंदों का, उसको सेग्रीगेट करें, यार ये 10 बंदे फाइनेंस के लिए स्पेशलिस्ट बनने जा रहे हैं, ये अकाउंट्स के लिए जा रहे हैं, ये ऑडिट के लिए जा रहे हैं, उनको लेके आए इंडस्ट्री में, मेरे पास लाएं, उस्मान के पास ले जाएं, सलाउद्दीन साहब के पास ले जाएं, और बेशुमार आ रहे हैं उनको लाएं यहाँ पे 15 दिन के लिए, मैं देता हूँ ना ट्रेनिंग, जब वो फ्लोर पे जाएंगे, मशीनों को देखेंगे, प्रोसेस को रिव्यू करेंगे, फिर अपना नॉलेज अप्लाई कर सकेंगे ना। किताबें पढ़ने से तो काम नहीं चल सकता। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट 2 लाख भी ले रहा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट 50 लाख भी ले रहा है, फर्क क्या दोनों में, आप अंदाजा कर सकते हैं खुद ही, तो फर्क क्या है, नॉलेज अप्लाई करने का फर्क है। जी बिल्कुल बिल्कुल, सो वी आर लाइक हमारे पास 5-6 मिनट रह गए हैं इन टर्म्स ऑफ एंडिंग अप सेशन, सो आई एम कमिंग टू सलाउद्दीन साहब अब हमने इंडस्ट्री के बारे में बात कर ली, हमने चैलेंजेस के बारे में बात किया, हमने देखा कि टेक्नोलॉजी एडॉप्शन भी एक मसला है, मतलब लाइक हम हर चीज को द स्टोरी व्हिच इज लाइक एंडिंग अप एट दिस एज ऑफ टुडे इज लाइक टेक्नोलॉजी एडॉप्शन, तो आपकी क्या लर्निंग सर ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, लाइक आप अपने कैरियर की बात करें, सो फ्रॉम डे वन ऑफ योर जॉब टू दिस डे, what have you done to reach here, because hamari audience mein bahut se young accs aur audience baithi hui hai ya professionals baithe hue hain jo dekhna chahte hain how can you have a successful career down there, kya karna hota hai, what have you done to reach the mashallah the where you are right of as of today। matlab I think aapka mic mute hai probably। No, we can't hear you, sir. I think now. Yes, you, we can hear. G, please. Okay. अब हम आपको सर. मैं थोड़ा पीछे जाऊंगा 2001-2003 में. मैंने अपना काम स्टार्ट किया अपनी जो ट्रेनिंग में चार्टर्ड फर्म में मैंने जब किया तो मैंने टैक्स से स्टार्ट किया था. तो मैंने शुरू में टैक्स में ट्रेनिंग की तो उस वक्त हम देखते थे कि आपको याद होगा एक ऑफिसर होता था वो उसके पास एक जिस्ट्रिक्शन होती थी एक एरिया की या एक कंपनी की उसके तमाम मैटर्स एक ही ऑफिसर देखा करता था उसमें कि फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं थी उसके अंदर और एक रिटर्न बना करती थी वो हाथ से हम लिखते थे और फिल होती थी और जाके हम जमा कराते थे उसकी असेसमेंट एक चलती थी पूरा साल और वो एक सारा आपको याद होगा वो चीज़ डू यू हैव मी वी कैन हियर यू जी ओके तो अगर आप देखें ओवर द पीरियड आज हम सिस्टम पे एक अपनी फीडिंग करते हैं ऑटोमेटिकली हमारी वेल्थ सिक्वेंशन बनती है हमारी वेल्थ स्टेटमेंट बनती है रिटर्न फीड होती है वो एक यू नो के एक्सेप्टेड होती है असेसमेंट के तौर पर उस वक्त में और आज में मुझे याद है हम वो एक सबसे अच्छे अकाउंटेंट वहाँ पे फर्म में वो समझ जाते थे कि जी साथ में उन्होंने एक कैलकुलेटर रखा हुआ है और वो हाथ चल रहा है और एक मुंह उनका कॉपी की तरफ है और वो
बट नो एवरीथिंग इज डिफरेंट यू नो. तो अब यहाँ पे आया हूँ मैं एक्चुअली 3 years बिफोर मैं रियाज से आया सऊदी अरबी में. वहाँ पे देखा वहाँ पे टोटली एक चीज जो तमाम कल्चर था वो टोटल डिफरेंट था. टेक्नोलॉजी हमसे बहुत बेहतर पोजिशन में होगा. यहाँ पे आया यहाँ पे हमने एक टेक्सटाइल के साथ एक रिटेल अपना चेन स्टार्ट की. उसमें शुरू में मुझे बहुत सारे प्रॉब्लम मैंने वहाँ पे ऑब्जर्व किए. मिसाल के तौर पे एक पैक किया ब्रांच पे जाके खुला तो पता चला कि इसमें तो 14 पीस पैक होने थे लेकिन निकले हैं 13. ओके तो इसको हमने कवर किया टेक्नोलॉजी से. एट दिस पॉइंट इन टाइम आवर पैकिंग स्टार्ट्स यू नो विदाउट यू नो मैनुअल काउंटिंग. वो एक स्कैनर के नीचे से गुजरती है उस पे अपना बारकोड लगता है. आफ्टर पैकिंग एक हमने स्टैंडर्ड तय किया है उसके मुताबिक हमारी एक क्वांटिटी उसके अंदर पैक होती है. उस डब्बे का एक पैक का एक बारकोड निकलता है जो ऊपर लगता है. हमारे गोडाउन में जाता है तो वहाँ पर उसी स्कैनर से गुजर के उसी की काउंटिंग और उसके साथ यू नो आउट ऑफ पोस्टिंग देन वहाँ से इश्यूएंस टू जो ट्रांसफर होती है टू ब्रांचेस जो हमारे आउटलेट्स वहाँ भी अगेन यही सिस्टम चलता है. जिनके मैनुअल काम हमने तकरीबन उसे ख़त्म कर दिया. एंड व्हाट वी ऑब्जर्व हमारे वो जो प्रॉब्लम्स आ रहे थे मोर देन 90% रिड्यूस हुए. दैट दिस इज व्हाट टेक्नोलॉजी हेल्प अस. और ये सऊदी अरब ये सिर्फ टेक्निकल काम नहीं है. इसके जो कस्टोडियन हूँ मैं एज ए फाइनेंस हेड मैं उसको इसको भी मैं कस्टोडियन हूँ. ये चीज़ मैंने ही रिकमेंड की थी और मैंने ही इसको इम्प्लीमेंट कराया और अब इसका बेनिफिट भी ले रहा हूँ मैं इसको. तो मेरे ख्याल में यस टेक्नोलॉजी इज हेल्पिंग अस टू मच. और टू मच मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बाकी वी आर हम उससे बेनिफिट इस तरह ले रहे हैं. और ना सिर्फ दे ये हमने अपने जो प्रीवियस जो सॉफ्टवेयर थे मैं उसका नाम लेना चाहूँगा उससे हमने शिफ्ट ये किया हमने नए उस पे ERP पे. यस वी दैट्स आल्सो बेनिफिट फॉर अस. और मेरे जो नए मैं हायरिंग कर रहा हूँ उनको बेनिफिट हो रहा है मेरी IT को बेनिफिट हो रहा है. तो एज ए फिनांस हेड आज मैं देखता हूँ और बल्कि मैं एक्सपेक्ट ही करता हूँ फ्यूचर में मजीद जो इवन जो नए आ रहे हैं जो ERPs जो कि ओपन सोर्स हैं आई थिंक वो ज़्यादा बेहतर पोजिशन में होंगे और हर ऑर्गेनाइजेशन की उसके अंदर होंगे अप्रोच के अंदर होंगे. So, अगर मैं समराइज करूँ तो इट्स ऑल अबाउट आपका ख्याल है कि इस द टेक्नोलॉजी अडॉप्शन व्हिच हैज ब्रॉट टू ब्रॉट यू वेयर यू आर एज ऑफ टुडे. सो वी आर एंडिंग अप एट दिस पॉइंट इन टाइम लाइक एंडिंग अप विद द टाइम विद द सेशन. सो अगर मैं कंक्लूड करना चाहूँ सो विद परमिशन ऑफ एवरी वन ऑफ यू और फॉर श्योर जी उस्मान साहब आई थिंक हम आपके कैनेडा के एक्सपीरियंस के लिए वी विल हैव एड अ सेशन. आई विल रिक्वेस्ट ACCA टू हैव दैट इनसाइट फ्रॉम यू सेपरेटली एज वेल फॉर द स्टूडेंट्स डाउन देयर और फॉर द मेंबर्स डाउन देयर एंड दैट विल बी हेल्पफुल प्रोबेबली फॉर एवरीवन टू अंडरस्टैंड व्हाट हैव यू डन इन टर्म्स ऑफ टेक्नोलॉजी अडॉप्शन बैक देयर इन कैनेडा बिकॉज सो दैट दे कैन लर्न व्हाट दे हैव डन. So coming back, so concluding in terms of the topic, like it's a huge potential in terms of the industry is concerned. Everyone has a role to play, not only the industries, but the government as well, in terms of policies. And on top of it, what we have learned is like if everything in line, but the skill set is missing, then again, that's a problem. And thereby, it's not only the responsibility of the institutes or government, it's in responsibility of one's own self as well. To build up on the technology side, or to build up the skill side in order to be survive in the market. So I think we have more or less touched most of the parts, and I hope all of you have enjoyed the discussion. And I must say thanks to all the participants, all the panelists down there, and all the viewers to be patient down here to listen to us. And I wish everyone all the best. So from here onwards, probably we are ending up the session, and looking forward to. Host and insightful discussion in days to come. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you.